So up to last lecture, you have learnt about the conservation of momentum and conservation of angular momentum. Now in this lecture, we will see about the conservation of energy for a single particle. अभी तक हम सारा single particle के लिए ही कर रहे हैं. So in this lecture, we will learn about conservation of energy. It simply means that if a particle moves, then its energy remains conserved. इसको दिखाने के लिए पहले हम देखें what is kinetic energy. As you know that mathematically, kinetic energy is defined as half m v square. So you see, kinetic energy is related to mass m, as well as it is related to velocity. So it is the energy which a particle possess during the motion. Okay, now you can also define it in another way, that if a work is done, when a particle moves and a work is done, then simply means work is done under the force. Work is done under the force, and the particle accelerate. Then you will say that there is a gain in kinetic energy. Accelerate kab hoga wo? When its velocity is increasing. So if velocity is increasing, kinetic energy will be increased. So you will say that under the action of force, if a work is done, that simply means that particle will be accelerated and kinetic energy will be gained. So this is a little bit about kinetic energy, because in conservation of energy law, you be concerned with kinetic energy as well as with potential energy. So first of all, we'll start with the definition of work. Suppose a particle reaches from a point 1 to a point 2 in some interval of time. So your object was initially at 1 and now it reaches at 2. So what is the work done? It is defined as, you see, it is a continuous path. So I'll use the integration symbol. It is integral 1 to 2 f dot dr. dr is the line element. Okay. As I told you earlier, that kinetic energy is gained if a particle is moving and accelerated under the action of force. So naturally, work is being done, and therefore work is related to force, and the force is applied on the line element. It is f dot dr. What is actually f dot dr? If I write f dot dr, this is the dot product of two vectors, f, which is force, and dr, which is directed line element, having the direction as well. So f dot dr is f dr cos theta by the definition of dot product, and which is aap isko aise likho, f cos theta dr. dr means the length of the line element. Now, what is this modulus of f cos theta? If I take two vectors a and b, suppose this is a, modulus a has ka mani length, otherwise it is vector a, and this is vector b, and I write
a dot b, then it is a b cos theta. So it is the multiplication of a cos theta and modulus of b. What is this? Modulus of a cos theta is the projection of a on b, right? Likewise, what is modulus of f cos theta? It is projection of force on line element. So f dot dr is projection multiplied by the line element. So it represents, if we sum, if we calculate this from 1 to 2, naturally you will integrate, or you will calculate it for the pieces and then you will add it. So hum isko jodenge nahi kyunki discrete function nahi hai, this is a continuous function. There is a movement describing a path from 1 to 2, which is a continuous path, and therefore we will use the integration. So it is integration f dot dr. Now what is f? F by definition is ma, mass into acceleration, by the law of Newton. This is second law of Newton, that f is equal to m dot a. Or m, this a is change in velocity, and again this dr may be written as dr dt dt. Again solve it. This dr dt may be written as v, and then dv dt, both are vectors, so I'm putting the dot between the two, and then dt. 1 to 2 m, now combine the two, d dt of v square by 2. M may be taken outside, as well as you can write this is 1 to 2 p dt of m v square by 2 dt, which is nothing but derivative of m v square by 2. So integrating, it is m v square by 2 from 1 to 2, which is finally half of m v 2 square minus half of m v 1 square. M ko humne aise hi rakha hai because mass is constant, the object is same, aur tabhi ye isolated system hoga. It is kinetic energy at point 2 and this is kinetic energy at point 1. This is what, this is the work done by a particle when it travels from a point 1 to a point 2. So you are seeing that it is the beauty that the Newton's law, F is equal to ma. This F is equal to ma is able to connect something external with the internal property of a fluid. What is external? External is the force, and what is the internal property of the fluid, of the object, sorry, not the fluid, but the external internal property of the object is its kinetic energy, which it is gaining or losing through its motion. So you can give one result from here, that if your T2 is greater than T1, what does it mean? T2 bada ho gaya T1 se. T2 is the kinetic energy at point 2. T1 is the kinetic energy at point 1. If T2 is increased, it simply means that velocity is increased, because it is depending upon velocity. So velocity is increased. That means your particle is accelerated. And if your particle is accelerated, W12 is greater than 0. It simply means that work has been done. Agar aapka W12 negative mein aata hai, toh bhi work has been done, but it is
work, negative work has been done. In mathematical language, we say like this. But work is being done if W12 is greater than 0 and your kinetic energy at point 2 is greater than the kinetic energy at point 1. Okay. Second thing is that you are seeing that your work, this is the work, this is depending upon the end points, because you are not concerned with what happens in between the motion. जब वो एक से दो तक जा रहा है तो क्या हो रहा है, कितना चेंजेस हो रहा है, वेलोसिटी में क्या चेंजेस हो रहे हैं, इससे कोई कंसर्न नहीं होता वर्क का. आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर गए तो ये एक ब्यूटी है इसकी कि आप W12 को जब निकालेंगे, दैट मीन्स व्हाट इज द वर्क बीइंग डन बाय द पार्टिकल इन गोइंग फ्रॉम 1 to 2 इज जस्ट डिपेंडिंग अपॉन द एंड पॉइंट्स. सो वर्क डन यदि आपका एंड पॉइंट्स पर डिपेंड कर रहा है, तो यदि मैं इसको एक ऐसा क्लोज्ड कर्व ले लूं, एक पार्टिकल इज मूविंग फ्रॉम वन, इट ट्रेवल्स एंड फाइनली इट कम बैक टू वन, सो वन एंड टू आर सेम, सो व्हाट विल हैपन, द काइनेटिक एनर्जी एट द इनिशियल पॉइंट एज वेल एज एट द एंड पॉइंट विल बी सेम, एंड सो T2 विल बी इक्वल टू T1. And what will happen? W12 is equal to 0. That means no work has been done. It simply means that along a closed curve, there is no work done. Okay? Ye result kaam aata hai. Aage bhi kuch applications mein kaam aayega. If a particle travels through a closed path, then no work has been done. There is no change in the kinetic energy, this will remain constant at the end points because the end point is same, both the end points are coinciding and there is no work has been done. Okay, now we are to prove conservation of energy, or we are to find the result of conservation of energy. So this result will be used. This is one. Now we come to the condition under which your energy is conserved. We are defining a concept of conservative force. कब हम किसी force को conservative कहते हैं? जब हम conservation of energy principle prove करते हैं, तो this is the necessary condition for energy to be conserved, that your force should be conservative. Abhi aapne pichle part mein dekha ki yadi force implement hota hai to kaise hum nikalte hain ki kitna kaam hua, what is the work done. So force is the major part in this. Now if your force is conservative, it simply means that if the work done by a force is independent of path, what is its physical meaning? Anyone of you? Koi bata sakta hai? What is the meaning that work done is independent of path? Suppose it is your point 1 and a particle has to reach at point 2. Okay. It may go from 1 to 2 like this along this path. It may go, suppose this path is C1. It may go from 1 to 2 from this path also. So this is C2. And likewise, there may be so many paths from where a particle may reach to 2. And if a particle goes from 1 to 2 through the path C1 or C2 or C3 or any other path, and the work done is same, then we say that our forces are conservative. This is the physical meaning of conservative force. Okay. So I'll keep only two paths to prove. If the work done by force is independent of path, then the force is conservative.
Naturally, I should write that if the work done under the impression of external forces is independent of path. ये मुझे पूरी तरह से अगर ठीक से इसको define करना है तो ये और आएगा इसमें. Then the force is conservative. तो यहाँ पर हमने assume कर लिया. Assume that the force is conservative. Okay. Then work done from going from 1 to 2 is equal to 1 to 2 F dot dr. Force is same. Your line element is also same. मैं इसको अभी ऐसे करती हूँ. अभी मैं कुछ और डिफाइन कर रही हूँ तो मैं अभी इसको ऐसे ले लेती हूँ. नाउ सपोज पार्टिकल फ्रॉम 2 to 1, फ्रॉम 2 to 1, दिस इज 2 एंड दिस इज 1, देन इट विल बी 2 to 1 एफ डॉट डी आर. दिस इज बाय डेफिनेशन. ओके, नाउ सपोज we say that work done by a particle from going through any path C1 is the same if it goes through C2. आप ये मत सोचिएगा कि मैंने C2 में ऐसे एरो बनाया है तो अभी मैं इसी की बात कर रही हूँ. जैसे ही मैं यहाँ C2 लिख रही हूँ और मैंने 1 to 2 लिखा है तो मैं ऐसे बात कर रही हूँ कि आप ऐसे ही जा रहे हो. अभी हम ऐसी बात कर रहे हैं, ठीक है? ये हो गया W12, इसको हम डिफाइन कर देते हैं. It simply means 1 to 2 F dot dr. When what is your path? Your path is C1. For the path C1 is equal to 1 to 2 F dot dr. It is for the path C2. F dot dr for C1 minus 1 to 2 F dot CR is 0. F dot DR. Now I am changing the limit, so I'll put positive symbol. 2 to 1 F dot DR is equal to 0. अब देखिए, 1 से आप गए 2 पर और 2 से आप गए 1 पर. 1 से पहले आप गए 2 पर यहां पर और फिर 2 से वापस आ गए 1 पर. तो एक क्लोज्ड कर्व हो गया ना. सो दिस इज द क्लोज्ड कर्व. एफ डॉट डी आर इज इक्वल टू 0. अगेन यू गॉट दैट वर्क डन व्हेन इट इज अगेंस्ट द क्लोज्ड पाथ. आप इसको 1 1 ही लिख लो या 2 2 लिख लो, या इसको हम लिखते हैं वर्क डन अगेंस्ट क्लोज्ड कर्व इज इक्वल टू 0. नाउ दिस इज वन रिजल्ट. नाउ सिंस वर्क डन अगेंस्ट अ क्लोज्ड कर्व इज 0, बाय स्टोक्स थ्योरम यू कैन राइट दिस एफ डी आर एस कर्ल ऑफ एफ डी एस. डी एस इज द सर्फेस विच इज एनक्लोज्ड बाय द कर्व dr. So now this is converted into the surface integral, and this is by Stokes theorem. This is by Stokes theorem. Now force is curl of f ds is equal to 0. यहाँ पर f dot dr 0 था तो यहाँ रख दिया हमने. Curl of f ds is equal to 0. This implies curl of f is 0 everywhere in the flow domain. तभी possible है ये.
Now, if your curl of f is 0, you know that curl of gradient is 0. It is the vector property. Curl of gradient of a function is 0. ये एक प्रॉपर्टी होती है. अगर हम इसको, ये f, आप कोई भी f है, ये ऊपर वाला f नहीं है. अगर हम इसको देखें तो ये f क्या है कायदे में? This f is something, gradient of a some function. This implies there exists some scalar function, say u. मैंने u मान लिया ये function. Depending upon the position, such that f is equal to gradient of u. तभी करेंगे ना आप, यहाँ f की जगह gradient of u रखेंगे तो ये zero हो जाएगा. इसको zero बनाने के लिए, curl of f को zero बनाने के लिए, f को हमें replace करना पड़ेगा gradient of some function से, which is a scalar function. मैंने ये क्यों कहा कि स्केलर फंक्शन होगा u? क्योंकि जो ग्रेडियंट अप्लाई होता है वो हमेशा स्केलर फंक्शन पर अप्लाई होता है, जो डाइवर्जेंट अप्लाई होता है वो हमेशा वेक्टर फंक्शन पर अप्लाई होता है. तो डेफिनेशन ये कहती है कि कर्ल ऑफ f तब जीरो होगा जब f किसी न किसी ग्रेडियंट से रिप्लेस हो. तो हमें ग्रेडियंट किसके ऊपर लगाना पड़ेगा? स्केलर फंक्शन के ऊपर लगाना पड़ेगा. इसलिए हमने कहा कि दिस इज सम स्केलर फंक्शन. दूसरी बात, ग्रेडियंट जो होता है दैट इज डिपेंडिंग अपॉन पोजिशंस. हमेशा जो ग्रेडियंट हम डिफाइन करते हैं तो ग्रेडियंट को हम लिखते हैं डेल्टा डेल्टा एक्स आई, डेल्टा डेल्टा वाई जे एंड डेल्टा डेल्टा जेड ए, ऐसे लिखते हैं हम. दिस इज ग्रेडियंट, दिस इज ऑल्सो डाइवर्जेंट. जब जब ये स्केलर फंक्शन पर अप्लाई होगा ग्रेडियंट नाम हो जाएगा इसका, जब जब वेक्टर फंक्शन पर अप्लाई होगा तब तक इसका नाम डाइवर्जेंट हो जाएगा. डेफिनेशन सेम. तो आप देख रहे हो किस पे डिपेंड कर रहा है, x पे, y पे, z पे, यानी कि दिस इज डिपेंडिंग अपॉन पोजीशन. इसीलिए मैंने कहा कि u विल बी अ फंक्शन ऑफ r. f को मैंने लिया ग्रेडियंट ऑफ u. नाउ इट इज कस्टमरी टू डिफाइन इट बाय माइनस ऑफ ग्रेडियंट ऑफ u, बिकॉज़ माइनस इज टेकन बिकॉज यू आर गोइंग फ्रॉम हाई पोटेंशियल टू लो पोटेंशियल. अब ये कैसे हाई टू लो? इसका थोड़ा सा फिजिकल मीनिंग है. हाई टू लो की बात मैं कर रही हूँ. ये हमने क्यों लिया है? हम ये कह रहे हैं कि वर्क हुआ है, और वर्क हुआ है को हम किस चीज से डिफाइन कर रहे हैं? कि काइनेटिक एनर्जी बढ़ी है. ठीक, अब आप फिजिकली सोचिए कि काइनेटिक एनर्जी जो है आपकी टी टू, टी वन थी पहले और वो हो गई टी टू. टी टू कैसी है? ज्यादा है टी वन से. जब काइनेटिक एनर्जी, आपने फिजिकली देखा होगा कि जब काइनेटिक एनर्जी घटती है तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है, और जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है तो पोटेंशियल एनर्जी घटती है. अगेन द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. तो मैंने ये कहा कि हाई टू लो, आपने देखा होगा कि जब हम डेरिवेटिव जब हम डिफाइन करते हैं, जैसे मैं कहती हूँ डी वाई डी एक्स इज समथिंग नेगेटिव, तो हम क्या कहते हैं? जैसे जैसे एक्स बढ़ रहा है, जैसे जैसे एक्स इंक्रीज हो रहा है, वैसे वैसे वाई कम हो रहा है. तभी होता है डी बाई डी एक्स इज इक्वल टू नेगेटिव, डेरिवेटिव ऑफ वाई नेगेटिव, यानी वाई कम होता चला जा रहा है. कम होता चला जा रहा है का मतलब इनिशियली ज्यादा था ना वो, तो हाई टू लो हो गया. बिल्कुल ऐसे ही जब आपकी काइनेटिक एनर्जी पहले कम थी तो पोटेंशियल एनर्जी हाई थी, जब काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई तो पोटेंशियल एनर्जी कम हो गई, तो वो भी हाई टू लो हो गई ना. और जब भी कोई चीज हाई टू लो होती है दैट इज रिप्रेजेंटेड बाई इस नेगेटिव सिंबल. इसलिए हमने लिखा फोर्स इज इक्वल टू माइनस ग्रेडियंट ऑफ यू. नाउ वी रिप्लेस इट इन दैट इंटीग्रेशन. इंटीग्रेशन वॉज इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, माइनस डेल्टा यू, एफ इज इक्वल टू माइनस ऑफ डेल्टा यू. अब आपका डब्ल्यू वन टू क्या था? डब्ल्यू वन टू वॉज 1 to 2 f dot dr minus 1 to 2, put the value of f, delta u dr, and this may be written as d of u, derivative of u. कैसे? Delta u dot dr का मतलब हुआ delta delta x i
प्लस डेल्टा डेल्टा वाई जे डेल्टा डेल्टा जेड ए किसके ऊपर ऑपरेट हुआ, यू के ऊपर, तो आप यहाँ पे यू लिख सकते हो वैसे यू यू और ठीक है. एंड व्हाट इज डी आर डॉट प्रोडक्ट विद डी एक्स आई डी वाई जे डी जेड के डेल्टा यू डेल्टा एक्स डी एक्स डेल्टा यू डेल्टा वाई डी वाई delta u delta z dz. What does it mean? This is derivative of u is a function of r. It means u is a function of x, y, z in Euclidean three-dimensional space. So whenever you want to find the derivative of u, first of all you will differentiate it with respect to x. So delta u delta x dx, then plus delta u delta y dy, and then delta u delta z dz. So in place of delta u dot dr, you can write derivative of u, and now this is integral and this is derivative. So finally you get minus u from 1 to 2, or it is minus u2 minus u1, or you can say it is u1 minus u2. Hum pahunche the 4 tak. This is 5th. Now from 1, you got W12 is equal to T2 minus T1. And from 5, you got W12 is equal to U1 minus U2. So both implies T2 minus T1 is equal to U1 minus U2, or T2 plus U2 is equal to T1 plus U1. What is T2? It is kinetic energy at second point, 2 point, where the particle reaches within a time. U2 is potential energy. हाँ, यहाँ जो हमने ये U define किया है, there will exist some scalar function say UR. इसको हम कहेंगे, this is called force potential function. जब force के respect में define हुआ, तो ये force potential function हुआ. U is force potential function. So in fact physically you call it potential energy. So yahan par hua kinetic energy plus potential energy at point 2 is equal to kinetic energy plus potential energy at point 1. So energy is conserved. जितनी एनर्जी टू पर होगी उतनी वन पर होगी. अब आप ऐसे सोचिए कि आप एक जब हम तीर कमान का एक एग्जाम्पल देते हैं, एक बड़ा फेमस एग्जाम्पल है, वहां हम कहते हैं कि तीर को छोड़ा जाता है, उस जस्ट छोड़ते समय उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी होती है, क्योंकि वो मूवमेंट में नहीं होता, तो देयर इज Only the potential energy. जब आप तीर छोड़ देते हो, कमान से निकल जाता है तीर, तो उसकी जो potential energy है, वो पूरी तरह से kinetic energy में convert हो जाती है. जब तक वो movement में रहता है, वो एक projectile बनाता है, या फिर वो एक straight line में जाता है, तो उसकी kinetic energy बनी रहती है, लेकिन धीरे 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 जैसे वो last point पर जाता है, वहां पर वापस से kinetic energy potential energy में convert हो जाती है. तो एनर्जी कंजर्व रहेगी, आइदर दैट विल बी इन द फॉर्म ऑफ काइनेटिक एनर्जी और दैट विल बी इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी. इट इज द कंजर्वेशन लॉ ऑफ एनर्जी. यहाँ पर एक छोटी सी प्रॉपर्टी ये है कि जो U है, ये हमने U जो डिफाइन किया है, ये यूनिक नहीं है. आप U में कोई भी कॉन्स्टेंट जोड़ दो, अगेन इट विल बी ट्रू, क्योंकि जब आप ग्रेडियंट अप्लाई करोगे तो कॉन्स्टेंट होने की वजह से वो तो जीरो दे देगा. तो जो u डिफाइन करते हैं हम, स्केलर फंक्शन डिफाइन करते हैं, दैट इज नॉट यूनिक. इसलिए मैंने यहाँ नहीं लिखा देयर एग्जिस्ट अ यूनिक स्केलर फंक्शन, मैंने यहाँ पे नहीं लिखा इस अ यूनिक स्केलर फंक्शन, मैंने लिखा देयर एग्जिस्ट सम स्केलर फंक्शन. सो देयर मे बी मोर देन वन पोटेंशियल एनर्जी फंक्शन, बिकॉज बाय एडिंग द कॉन्स्टेंट यू विल गेट अनदर फंक्शन विच विल अगेन सेटिस्फाई दिस कंडीशन. सो दिस इज वन प्रॉपर्टी.
of potential function. And now when you read the Lagrangian mechanics, you will see that यहाँ पे हमने यूज किया है एफ इज इक्वल टू एम ए सेकेंड लॉ. और जब हम लैग्रांजे मैकेनिक्स पर जाएंगे तो हम एक फंक्शन डिफाइन करेंगे विच इज एल. एल इज द लैग्रांजे फंक्शन और लैग्रांजियन. एल को दोनों तरह बोलते हैं, आइदर लैग्रांजे फंक्शन और लैग्रांजियन. देन दिस एल विल डिपेंड अपॉन काइनेटिक एनर्जी एंड पोटेंशियल एनर्जी. वहां पर होता है टी माइनस वी और टी माइनस यू. आपने यू लिया है तो टी माइनस यू. ये एक फंक्शन होगा जो पूरी तरह से पूरी मैकेनिक्स को सॉल्व करने में काम आएगा जब हम लैग्रांजियन मेथड लगाएंगे. तो हम ये देखते हैं कि यहाँ पर जब आप न्यूटोनियन मैकेनिक्स लगाते हो तो फोर्स का रोल होता है, और जब आप लैग्रांजियन मैकेनिक्स लगाते हो तो काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का रोल होता है. तो आपको जब आप क्वेश्चन करोगे इसके तो आपको निकालना आना चाहिए कि काइनेटिक एनर्जी को कैसे कैलकुलेट किया जाएगा किसी भी सिचुएशन में और पोटेंशियल एनर्जी को कैसे कैलकुलेट किया जाएगा. तो आप लोग इसके ऊपर थोड़ा सा होमवर्क कर लेना, फिर भी काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के ऊपर. यहाँ पर ये हमारी कंजर्वेशन पूरा हो गया और हमारे पास जो रिजल्ट आया वो ये आया कि इफ फोर्सेस अप्लाइड ऑन एन ऑब्जेक्ट आर कंजर्वेटिव. अब आप इसको सिंगल फोर्स में भी लिख सकते हो. आप लिखोगे द रिजल्टेंट फोर्स और सिंपली द फोर्स अप्लाइड ऑन एन ऑब्जेक्ट इज कंजर्वेटिव देन एनर्जी विल बी कंजर्व. आप एक बात का ध्यान रखिएगा, जब हम शॉर्ट क्वेश्चंस में कोई बात पूछते हैं, आप मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स हो तो आपको मैथमेटिकल फिजिकल दोनों ही डेफिनेशन जरूर देनी है, नहीं तो मार्क्स कट जाते हैं. तो आप भी ध्यान रखें कि आपको मैथमेटिकल फिजिकल दोनों डेफिनेशन की देनी है. नाउ दिस इज ऑल अबाउट कंजर्वेशन लॉज फॉर सिंगल पार्टिकल. एक सेकेंड मैं अभी बता रही. जस्ट ए मिनट, थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है. Actually, I want to come to the next sheet. Okay. एक सेकेंड बेटा, बता रही हूँ मैं अभी, ये कुछ इसमें प्रॉब्लम हो गई है. ऑडिबल हूँ मैं? यस मैम. यस मैम. यस मैम. लॉज हुए आपके तीन. एक हुआ कंजर्वेशन ऑफ, पावर पॉइंट दिखाई दे रहा है क्या? PowerPoint yes, conservation of momentum, which includes two laws. एक सेकेंड आप लोग होल्ड करना जरा बेटा.
कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम में दो लॉ हुए हमारे, एक लीनियर मोमेंटम के रिगार्डिंग, लीनियर मोमेंटम, और एक एंगुलर मोमेंटम. तो दो लॉ हो गए ये, और तीसरा हो गया कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. ठीक है, अब हम ये देखेंगे कि ये जो हमने लॉज पढ़े ये सिंगल पार्टिकल के लिए पढ़े. अगर आपका पार्टिकल सिंगल नहीं है, इफ इट इज अ इट इज एन ऑब्जेक्ट विच इज एक्चुअली द सिस्टम ऑफ पार्टिकल, कंपोज्ड ऑफ द सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स, तब ये लॉज कैसे करके हम निकालते हैं. आप एक चीज देखो, यदि आपकी कोई बॉडी एक सिमेट्रिकल शेप की बॉडी है, स्फेरिकल शेप की बॉडी है, सिमेट्रिकल है वो, तो उसका मास जो होगा वो कहां पर लाई करेगा, उसके सेंटर पर लाई करेगा. लेकिन ऐसा फिजिकली नहीं होता कि सारी बॉडीज स्फेरिकल होती हैं या सारी बॉडीज सिमेट्रिकल शेप की होती हैं, सो दैट यू कैन एक्चुअली डिफाइन व्हाट इज देयर सेंटर ऑफ मास. तो हम अगर एक ऐसे एग्जाम्पल लें, तो आप यदि ये सन है और ये अर्थ है, मैम स्क्रीन अगर मैं स्क्रीन नहीं देख रही बताओ. चलिए, मैंने बताया कि जो कंजर्वेशन लॉज है वो आपने तीन पढ़े, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर एंगुलर मोमेंटम एंड एनर्जी फॉर सिंगल पार्टिकल. नाउ वी कम टू फॉर फॉर दीज लॉज फॉर मोर देन वन पार्टिकल. तो मैंने ये बताया कि सपोज ये सन है और ये अर्थ है, ठीक, तो क्या होगा कि ये अर्थ इंडिविजुअली अगर हम बात करें, अर्थ को स्फेरिकल मानते हुए आप ये कह सकते हो कि इसका जो मास है वो इसके सेंटर पे लाई करेगा. सन को इंडिविजुअली आप स्फेरिकल मानिए और आप कहेंगे कि इसका मास भी इसके सेंटर पे लाई करेगा. लेकिन यदि हम दोनों को मिलाकर के एक सिस्टम मान रहे हैं, एक ऐसा सिस्टम मान रहे हैं जिसमें कि सन और अर्थ दोनों एक दूसरे को इफेक्ट कर रहे हैं, तो हमारा एक जो कॉन्फ़िगरेशन हुआ, उस कॉन्फ़िगरेशन में एक ऐसा सिस्टम हुआ जिसमें सिस्टम ऑफ टू पार्टिकल्स हो गए, वन इज सन एंड अनदर इज अर्थ. उस केस में उसका मास कहीं, दोनों का मतलब मिला के जो एक सिस्टम बना है उसका मास कहीं ना कहीं लाई करेगा. तो हम ये माने यदि ऐसे कोई पॉइंट है जहां से हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो यहाँ कहीं कोई पॉइंट होगा जिसको हम कह रहे हैं आर, जहां पर कि इनका मास लाई करेगा पूरे सिस्टम का. इस पूरे को आप एक मान रहे हो, ये पूरा एक सिस्टम है. तो दिस इज पॉइंट ओ से एस तक गए, आपने कहा इट इज आर वन, और यहाँ गए दिस इज आर टू. ये जो पॉइंट है इस पॉइंट पर मास लाई करेगा, क्योंकि आप सिस्टम ऑफ टू पार्टिकल्स ले रहे हो, तो दोनों को कंबाइन लेने पर कहीं ना कहीं कोई पॉइंट होगा जहां पर आप ये कहेंगे कि इसका मास लाई कर रहा है, पूरे सिस्टम का मास लाई कर रहा है. ठीक है, अब देखिए न्यूटन लॉ कहता है कि एफ फोर्स ऑन द सन विल बी इक्वल टू फोर्स ऑन द अर्थ. फोर्स सन पर क्यों होगी, क्योंकि दोनों के बीच में ग्रेविटेशनल फोर्स है. ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से अर्थ एक फोर्स एग्जर्ट करेगी सन के ऊपर, और सन एग्जर्ट करेगा अर्थ के ऊपर. व्हाट विल बी एफ एस, दिस विल बी मास ऑफ सन इनटू एक्सेलरेशन ऑफ सन, एंड हियर इट इज मास ऑफ अर्थ एक्सेलरेशन ऑफ अर्थ. बट व्हाट विल बी द रिलेशन, ये मैंने इक्वल टू लगाया है, आप लोगों को बोलना चाहिए था न्यूटन के लॉ से ये क्या होगा, ये नेगेटिव एक्शन एंड रिएक्शन लॉ. इस हिसाब से ये भी क्या होगा, नेगेटिव होगा. मतलब सन के ऊपर जितना फोर्स लगेगा ड्यू टू अर्थ, दैट विल बी इक्वल टू द फोर्स विच द सन विल एक्सर्ट ऑन अर्थ. तो दोनों एक दूसरे के ऊपर सेम फोर्स एक्सर्ट करेंगे बाय न्यूटन्स थर्ड लॉ. एंड दिस इज एम एस डेरिवेटिव ऑफ बी एस वेलोसिटी, इधर ले आओ इसको प्लस
एम ई डेरिवेटिव ऑफ वेलोसिटी ऑफ अर्थ जीरो. सो इट इज डेरिवेटिव ऑफ एम एस वी एस प्लस एम ई वी ई जीरो. दिस इंप्लाइज एम एस वी एस प्लस एम ई वी ई इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट. ये क्या चीज है? दिस इज लीनियर मोमेंटम मास इनटू वेलोसिटी. तो ये है लीनियर मोमेंटम ऑफ सन. और ये क्या है? लीनियर मोमेंटम ऑफ अर्थ. तो यहां से आ गया लीनियर मोमेंटम जो सन का है और जो लीनियर मोमेंटम अर्थ का है. जब आप दोनों को जोड़ोगे तो वो कॉन्स्टेंट है. यानी लीनियर मोमेंटम कैसा हो गया? कंजर्व हो गया. इसी की हम बात कर रहे थे अभी. तो ये जो यहाँ से हम एक डिफाइन करते हैं कि जो मास ऑफ सन है और जो मास ऑफ अर्थ है दोनों को मिलाकर के माना मैंने कह दिया इट इज एम कैपिटल है. ठीक है. इसी तरह से मैं आर को डिफाइन करूंगी. ये जो मैंने अभी पिक्चर में बनाया है ये आर, ये जो कांस्टेंट है इसको मैंने कह दिया सपोज दिस इज एम आर. ठीक है. एम को कैसे डिफाइन किया? एम इज द सम ऑफ द मासेस. ऐसे ही हम आर को डिफाइन करेंगे. आर को हम कैसे डिफाइन करेंगे? पहले हम ये ले लेते हैं कि ये जो मेरा पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन है ओ, ये पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन माना यहीं पे आ जाए, ये पॉइंट ऑफ ऑब्जर्वेशन हो जाए तो आर कैसा हो जाएगा? जीरो हो जाएगा. जो आर लेंथ है, जो आर लेंथ है ये वाली, तो आर कैसा हो जाएगा? जीरो हो जाएगा. ठीक. टू बॉडी सिस्टम में जब आप इसको टू बॉडी सिस्टम ले रहे हो तो इफ ओ अप्रोचेस टू सेंटर ऑफ मास देन R will be zero. इसी तरह से हम सेंटर ऑफ मास को डिफाइन कर सकते हैं फॉर अ सिस्टम ऑफ पार्टिकल विच आर मोर देन टू. आप कई सारे पार्टिकल्स ले लीजिए, उनका एक सिस्टम हमने बनाया और हम उस सिस्टम को कैसे डिफाइन करेंगे? ओहो, फिर ये एंड हो गया स्लाइड शो का, क्या हो रहा है? बार बार गड़बड़ कर रहा है कुछ तो. नेक्स्ट स्लाइड लेते ही स्टॉप हो रहा है बार बार. आप लोग को स्लाइड दिखाई दे रही है बेटा? नो मैम. नो मैम. नो मैम. नो मैम. नहीं दिखाई दे रही. पता नहीं कुछ क्या कर रही है आप. आप बताओ. नहीं दिखाई दे रही होगी. एंड स्टोर मैम दिख रही है. दिख रही है मैम. मैम अभी हट गई. मैं उस पर लिख नहीं पा रही हूँ ना. नहीं दिख रही.
हम लोग तुम्हारे जैसे एक्सपर्ट तो नहीं, पता नहीं क्या कर देते हैं गड़बड़ बार बार। ये वाला तो पूरी रिकॉर्डिंग भी गड़बड़ी हो जाएगी तुम्हारी। अच्छा ये बताओ, जब YouTube पे मैंने शेयर किया था तो तुम देख पा रहे थे? अभी मैं इसको यहीं पे खत्म कर रही हूँ। फिर मैं देखना पड़ेगा मुझे, टेक्निकली कुछ हुआ ऐसा कि बार बार जो स्लाइड है वो एंड हो रही है, फर्स्ट स्लाइड के बाद नेक्स्ट स्लाइड नहीं आ रही। कोई बात नहीं, हम अब इसको कंटिन्यू करेंगे, कल कर लेंगे कंटिन्यू। इसमें अब हम क्या करेंगे कि जो सिस्टम ऑफ पार्टिकल को कंसीडर करेंगे जिसमें मोर देन वन पार्टिकल होगा, जैसे मैंने टू से एक छोटा सा आपको अभी बताया कि किस तरह से कंजर्वेशन होगा, ऐसे ही हम इसको अब एक्सटेंड करेंगे, जनरलाइज करेंगे फॉर एन सिस्टम ऑफ पार्टिकल। ठीक है, तब ये तीनों लॉज बताएंगे कि कैसे करके ये प्रूव होंगे। ठीक है बेटा, ठीक है, अब इसको स्टॉप करते हैं। थैंक यू।